अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल रहमान है और मेरा ताल्लुक़ बन्नू से है। और ये मेरी वाइफ़ का इधर से मैंने ये सेशन करवाया 6 सेशन, जो मुझे भी किसी यूट्यूब से पता चल गया था। तो काफ़ी मेरी वाइफ़ का 2-2.5-3 साल से पहले से दर्द हो रहा था, L4 और L5 में तकलीफ़ थी। काफ़ी जो है ना मैंने MRI भी करवाई है, काफ़ी जो है ना स्पाइनल वाले को भी चेक कराया, काफ़ी और भी यूट्यूब वाले के पास गया हूँ, लेकिन मुझे इधर मेरी वाइफ़ का 50-60 कम से कम % जो है ना पहले दिन से जो है ना हमें फ़र्क महसूस हो गया। मैं भी यही मशवरा दूंगा लोगों को, आपको सबको, कि इधर तशरीफ़ लाइए गुलरेज़ में। ये डॉक्टर साहब का अपना जो है ना उसका सेटअप है मोरों का, और काफ़ी जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वाइफ़ को फ़र्क पड़ गया। ना किसी दवाई की, ना कोई टेबलेट, ना कोई पेन किलर हमने खाया। और मेरी वाइफ़ पहले दिन से जो है ना, जब मैंने 4 सेशन पहले करवाया तो रात को ही जो है ना काफ़ी फ़र्क महसूस हो गया। तो मैं यही लोगों को डिसीजन दूंगा, जो मोरों का तकलीफ़ है, अल्हम्दुलिल्लाह इधर ज़बरदस्त जो है